મૂળ યુપીની રહેવાસી અને હાલ વડોદરા શહેરના નંદેશરી વિસ્તારમાં રહેતી એક યુવતી સાથે દુષ્કર્મ આચરવામાં આવ્યું હતું અને તેને ગર્ભવતી બનાવી અને તેની જબરજસ્તી એબોસન બી કરાવવામાં આવ્યું હતું ત્યારે એ પીડિતા આપની સાથે જ આપણે તેની સાથે વાત કરીશું જીસ તરીકે આપ દુષ્કર્મ કયા ગયા હતા કોણ થા ઓર ક્યા ઘટના સાથ જો करने के लिए धोखाधड़ी करके अनिरुद्ध मुझे बोला जो कि ड्रॉप कर दे मुझे घर पे ड्रॉप कर दे मुझे हाईवे मारते बिटते लेके गया आनंद ब्रिज के पास उसके मामा को गन लेकर बुलवाया उसका दोस्त भी आया था कार में बिठा के जबरदस्ती कि ऑपरेशन करवाना ही पड़ेगा ऐसे करके मुझे लेकर गए हराज नर्सिंग होम आनंद हॉस्पिटल जो कि उसके मामा चिकोतरा के सरपंच है उसकी मामी मामा मम्मी पापा मामी मामा के दोनों दोस्त एक मेल फीमेल हैं और अनिरुद्ध का दोस्त और वहाँ के हॉस्पिटल की नर्स भी यहाँ तक इन्वॉल्व है सब चीज़ में कितने साल से आप इसके अनिरुद्ध के संपर्क में थी क्या लालच दिया था किस तरह के संपर्क में दो साल से इनके संपर्क में थी इसके कारण मुझे अनिरुद्ध बुलाया था और उसने मेरे साथ ये जो दुष्कर्म किया था उसके बाद मुझे मैंने बोला था कि पुलिस स्टेशन में मैं कम्प्लेन कर दूंगी तो उसने बोला मैं तेसा शादी कर लूँगा तो कम्प्लेंट मत करना और ये दो दिन के बाद मैं प्रेगनेंट हुई थी आपने पुलिस थाने में शिकायत कब किया था और पुलिस की तरफ से कैसी कार्यवाही की जाती ये चौदह तारीख को मैंने एफ किया था और अभी तक वो लोग बाहर घूम रहे हैं आनंद में पकड़े गए नहीं और जाम अर्जी के लिए भी कर दिया है उन लोगों ने पुलिस आपको आपको सपोर्ट सपोर्ट कर कर रही रही है है न्याय दिलाने अभी तक पकड़ी नहीं तो कहां से कि मैं उन लोगों को पकड़ा नहीं यहाँ तक वहाँ की हॉस्पिटल के सीसी फुटेज में भी उसके मामी मामा मम्मी सब लोग दिख रहे हैं कहीं ना कहीं वो कांग्रेस के नेता का पुत्र है इसीलिए कार्यवाही नहीं हो रही शायद इसी के लिए नहीं हो रही है और अभी तक जमीन एनर्जी का कर दिया है, सब कुछ उन लोगों को पकड़ में भी नहीं आया बैठा कर लेकर अभी न्याय के लिए क्या करना मैं चाहती हूँ उसको जमीन ना मिले क्योंकि इसके बाद में अगर ऐसे इंसानों को जामिन मिलता रहेगा ना तो बहुत सारी लड़कियों की जिंदगी बर्बाद होगी यही सब देखकर कि की हाँ जब इसको जामीन मिल जा रही है तो हम भी करेंगे तो हमको भी जामीन मिल जाएगी यही सब सोचेंगे जिसकी वजह से क्राइम बढ़ेगी बिल्कुल थी था दुष्कर्म न पीड़िता था जे कांग्रेस ना नेता न એમના પુત્ર અનિરુદ્ધ છે એમના દ્વારા આ યુવતી ઉપર દુષ્કર્મ આચરવામાં આવ્યું હતું અને ત્યારબાદ એને બંદૂકની અણી ઉપર ગાડીમાં અપહરણ કરી અને તેનું એબોસન કરવામાં આવ્યું હતું આણંદની રાજ હોસ્પિટલ ખાતે આ એબોસન કરવામાં આવ્યું હતું જેની ફરિયાદ ચૌદ તારીખે પોલીસ મથક જે છે નંદેશરી ત્યાં કરવામાં આવી હતી પરંતુ પોલીસ દ્વારા યોગ્ય કાર્યવાહી કરવામાં ના આવતી હોય અને જે ગુનેગારો છે તે ખુલ્લેઆમ ફરતા હોય તેવા આક્ષેપો પીડિતા કરી રહી છે કેમેરામેન અંકિત કોન્સિકર સાથે પ્રશાંત ગજ્જર ન્યૂઝ કેપિટલ વડોદરા